बच्चा जब छोटा होता है तो उसके सीने में जमे कफ की वजह से कई बार वो सो नहीं पाता और उसे दूध पीने में भी काफ़ी तकलीफ होती है। छोटे बच्चे के गले और सीने में जमे कफ की समस्या को दूर करने के लिए एक असरदार नुस्खा शेयर करने जा रही हूँ। सबसे पहले सरसों के तेल को गर्म कर ले। पान के पत्ते में गर्म सरसों के तेल को अच्छी तरह से लगाएं। अब तेल लगे हुए पत्ते को बच्चे के सीने पे अच्छी तरह से रखें। अब धागे की मदद से बच्चे के सीने पे इसे बांध दें। और बच्चे को सही नहीं लगे तो आप धागा का इस्तेमाल ना करें। आप चाहे तो गर्म सरसों के तेल को बच्चे के सीने पे लगाएं। फिर पान का पत्ता को तवे पे गर्म करें और इसे बच्चे के सीने पे रात भर के लिए रख दें। 3 से 4 बार यह नुस्खा आजमाने से कफ निकल जाएगी।